أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے یوٹیوب چینل خیر امت ورلڈ میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. میں ہوں آپ کا دوست امجد حسین داد اللہ. آج ہماری گفتگو کا عنوان ہے ماہ رمضان کی فضیلت. محترم ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ماہ رمضان ہر سال ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے رحمت کا مہینہ بن کر آتا ہے، اور اسی طرح سے ساری دنیا کے مسلمان اہل ایمان ہر سال اس مہینے کا بے چینی سے بے صبری سے انتظار کرتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں، اس کی برکتیں اور اس کی مغفرتیں سمیٹ سکیں، حاصل کر سکیں. آئیے آج ہم ماہ رمضان کے متعلق قرآن اور احادیث مبارکہ اور تاریخ کی روشنی میں کچھ باتیں جاننے کی کوشش کرتے ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ماہ رمضان اسلامی سال کا نواں مہینہ ہے. اسی طرح سے آیت قرآنیہ کے مطابق روزے پچھلی امتوں پر بھی فرض تھے، یعنی یہ روزے صرف مسلمانوں ہی نہیں بلکہ اس سے پہلے کی جو امتیں تھیں ان پر بھی یہ روزے فرض تھے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے کے گئے تو وہاں پر یہودی بھی روزہ رکھا کرتے تھے عاشورہ کا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان میں بھی روزے کا تصور موجود تھا. اسی طرح سے قریش کے لوگ بھی عاشورہ کا روزہ رکھتے تھے اور اس دن خانہ کعبہ پر غلاف چڑھاتے تھے. اسی طرح سے ہمارے ملک کے عزیز میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف مذاہب کے لوگ مختلف انداز میں یہاں پر بھی روزہ رکھتے ہیں. کوئی اس کو اپواس کہتا ہے، کوئی ورت کہتا ہے، کوئی فاسٹنگ کہتا ہے، کسی نہ کسی شکل میں روزے کا تصور یہاں پر موجود ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پچھلی قوموں پر بھی، پچھلی امتوں پر بھی یہ روزے فرض تھے. تاریخ کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں تو حق اور باطل کی پہلی جنگ جسے ہم جنگ بدر کہتے ہیں وہ بھی رمضان میں ہی ہوئی، یعنی 17 رمضان 2 ہجری. اسی طرح سے حق اور باطل کی جو فائنل جنگ تھی، یعنی جس کو ہم فتح مکہ کہتے ہیں، حق کی مکمل فتح کہتے ہیں، وہ بھی رمضان میں ہی ہوئی، 20 رمضان 8 ہجری. اسی طرح سے جنگ حنین کی بھی تیاری رمضان میں ہی کی گئی تھی. محترم ناظرین، ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ماہ رمضان میں بہت سے بھی خیر کے کام، بھلائی کے کام ہوئے ہیں. آئیے اب ہم آیات قرآن کی طرف چلتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام كما كتب علی الذین من قبلكم لعلكم تتقون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. آیت قرآنی میں سورہ بقرہ کی جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کی گئی، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو،
तुम पर रोजे रखना फर्ज कर दिया गया है जिस तरह तुमसे पहले के लोगों पर फर्ज किया गया था, ताकि तुम में तखवा की सिफत पैदा हो। यानी ये रोजे अल्लाह ताला की तरफ से अहले ईमान पर फर्ज हैं। इसी तरह से रोजे रखने का मकसद भी बताया जा रहा है कि इसमें तखवा की सिफत पैदा करना है। और ये भी नहीं कि सिर्फ तुम पर ही ये रोजे फर्ज किए गए, बल्कि इससे पहले की उम्मतों पर भी फर्ज किए गए थे। दूसरी जो आयत आपके सामने तिलावत की गई, उसमें रमजान की फजीलत बयान करते हुए अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह ताला ने कुरान को नाजिल किया और कुरान के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये इंसानों के लिए हिदायत है। यानी कयामत तक के आने वाले जितने भी इंसान हैं, ये सब की हिदायत के लिए ये कुरान करीम नाजिल किया गया है। और इसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये राह रास्त दिखाने वाली और हक और बातिल का फर्क खोल कर रख देने वाली है। तो ये थी आयत कुरानिया, जिसमें अल्लाह ताला ने रमजानुल मुबारक की फजीलत बयान फरमाई। आइए हम अब अहादीस की तरफ चलते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर है। नंबर 1, ये गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। इसी तरह से दूसरा ये कि नमाज कायम करना, और तीसरा ये जकात अदा करना, चौथा ये कि हज करना, और पांचवा ये कि माह रमजान के रोजे रखना। तो ये 5 बातें जो इस्लाम की बुनियाद में शामिल हैं, तो जिसमें रोजा भी एक अहम रुकन है, एक अहम हिस्सा है। इसी तरह से बुखारी की एक हदीस है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस किसी ने ईमान और खालिस नियत के साथ रमजान के रोजे रखे, उसके पिछले गुनाह बख्श दिए गए। आप देखिए कि ये रोजा जो है पिछले तमाम गुनाहों के कफारे का जरिया बनता है। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत के 8 दरवाजे हैं, उसमें से एक दरवाजे का नाम है रियान, यानी सैराब करने वाला, तो उसमें से सिर्फ रोजेदार ही दाखिल हो जाएंगे। तो कयामत के दिन आवाज लगाई जाएगी कि कहां है रोजेदार, तो जब रोजेदारों को उसमें से दाखिला दिया जाएगा और फिर तमाम रोजेदार उससे दाखिल हो जाएंगे, और जब तमाम के तमाम रोजेदार उससे दाखिल हो जाएंगे तो उसके बाद में दरवाजा बंद कर दिया जाएगा। तो आप जानने की देखिए कि रोजेदारों के लिए एक स्पेशल दरवाजा बनाया गया है जन्नत में, जिसका नाम है रिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो भी बंदा अल्लाह ताला के लिए रोजे रखता है और अल्लाह ताला उसके जरिए से उसके चेहरे को आग से 70 खरीफ यानी 210 मील दूर कर देता है, तो ये रोजा जो है आग से बचने का जरिया भी है। वो जो आग जो जहन्नम की भड़काई हुई है, जो गुनहगारों के लिए तैयार की गई है, तो रोजा जो है इंसानों के लिए अल्लाह के बंदों के लिए आग से बचने का जरिया भी। हदीसे कुदसी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि इब्ने आदम का हर अमल उसके अपने लिए है सिवाय रोजे के, इसलिए कि वो मेरे लिए है और मैं ही उसी का बदला दूंगा। और फरमाया कि रोजा ढाल है, लिहाजा जब तुम में से किसी शख्स का रोजा हो तो उसे चाहिए कि वो ना बदकलामी करे, ना शोर करे, ना जहालत की बात करे। अगर कोई आदमी उससे बदकलामी करे या उससे लड़ाई करे तो उससे 2 मर्तबा कह दे कि मेरा रोजा है। उस जात की कसम जिसके कब्जे में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, रोजेदार की मुंह की बू अल्लाह ताला के नजदीक मुश्क की बू से ज्यादा खुशबूदार है। रोजेदार के लिए 2 खुशियां हैं, एक खुशी उस वक्त जबकि वो रोजा इफ्तार करता है, और दूसरी उस वक्त होगी जबकि वो
रोजे की हालत में अपने रब से मिलेगा और वो उससे खुश होगा। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। और इसी तरह से बुखारी में ये अल्फाज भी हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है कि वो अपना खाना पीना और ख्वाहिश मेरे लिए छोड़ता है, लिहाजा मैं ही उसका बदला दूंगा और हर नेकी का बदला 10 गुना है। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि रोजा और कुरान कयामत के दिन बंदे की सिफारिश करेंगे। रोजा कहेगा, ऐ रब, मैंने इस शख्स को उसके खाने पीने से और अपनी ख्वाहिशात पूरी करने से रोका, इसलिए इसके हक में मेरी सिफारिश कबूल फरमा। और कुरान कहेगा कि ऐ रब, मेरी वजह से इसकी रातों की नींदें खराब हुई, इसके लिए इसके हक में मेरी सिफारिश कबूल फरमा। एक और हदीस में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तुम पर एक ऐसा महीना जो बाबरकत है, साया बगर होने वाला है, जिसके रोजे अल्लाह ताला ने तुम पर फर्ज कर दिए हैं। इसमें जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शैतान कैद कर दिए जाते हैं। इसमें एक ऐसी रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है। जो शख्स इससे महरूम रह गया, बस वो महरूम ही रह गया। मोहतरम व्यूअर्स, ये अहादीस और भी बहुत सारी फजीलत रमजानुल मुबारक के ताल्लुक से हम हर साल खुतबाए जुमा या इस्तकबाल रमजान की शक्ल में सुनते आए हैं, जिसकी वजह से माह रमजान में हम इज्तिमाई इबादतें और मसाजिद का भरा भरा रहना और इस तरह से तरावी का पूरे रमजान में एहतमाम करना, हुफाज इकराम से पूरा कुरान सुनना, इस तरह से नफिल इबादतें, जिक्र व अज़कार और लोगों को इफ्तार कराना, गरीबों की मदद करना, मुस्तहकीन को अनाज तकसीम करना और दीगर तरह की, फिर इसके अलावा एहतिकाफ है, फिर नवाफिल का नज्म है, ये हम रमजान में करते आए हैं और इस तरह से हर साल जो है एक रौनक हुआ करती थी। लेकिन इस साल आलमी वबा की वजह से हालत ऐसे हो गए हैं कि अब हम जो है मसाजिद में इज्तिमाई नमाजें अदा नहीं कर सकते, इबादत नहीं कर सकते, तरावी का एहतमाम नहीं कर सकते और मसाजिद में भीड़ जमा नहीं कर सकते और बरादरान वतन को इफ्तार में शामिल नहीं कर सकते, इज्तिमाई इफ्तार नहीं कर सकते और ना ही घरों से बाहर निकल सकते हैं। प्यारे व्यूअर्स, गौर करने का मुकाम है, क्या हमारा खुदा हमसे रूठ गया है? क्या इसको अपने बंदों की कोई परवाह नहीं है? क्या ये हमारे रब करीम का अपने बंदों पर गजब या गुस्सा है कि उसने अपने घर के दरवाजे अपने बंदों पर बंद कर दिए? प्यारे व्यूअर्स, नमाजियों पर लाठी चार्ज, हुफाज कराम और उलमा कराम की बेहुरमती हम आंखों से देख रहे हैं, यहां तक के फरमान शरीफ़ैन के दरवाजे भी उम्मत मुस्लिमा पर बंद हैं। रमजान में उमरा के लिए लोग दूर दराज से बैतुल्लाह जाने को तड़पते थे। क्या माहौल हुआ करता था, क्या रौनक हुआ करती थी, क्या दुआएं होती थी, क्या मंजर हुआ करता था, अल्लाह अकबर। आज उम्मत मुस्लिमा पर यह कैसा वक्त आ गया है? क्या ये हमारे गुनाहों का नतीजा तो नहीं है? क्या हम अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते? प्यारे व्यूअर्स, अब अल्लाह तबारक व तआला ने एक और मौका हमें इनायत फरमाया है अपने गुनाहों से माफी मांगने का, अपने रब की नाफरमानियों पर शर्मिंदा होने का और अपने रब करीम के आगे गिड़गड़ाने का, उसको मनाने का।
अब इस मौके को गनीमत जाने और इस रमजान में अपने रब से रुजू हो जाए और इस आलमगीर वबा के खात्मे के लिए भी खुसूसी दुआएं करें ताकि हालात मामूल पर आ जाएं और सारी दुनिया में और हमारे मुल्क के अजीज में इस वायरस का खात्मा हो जाए और जो लोग लॉकडाउन की वजह से फंसे हुए हैं अपने घरों से अपने अपने घरों और अपने फैमिली के पास पहुंच जाए और सारी दुनिया को परेशानियों से निजात मिल सके। आखिर में आपसे गुजारिश है कि अपने खुसूसी दुआओं में इस नाचीज को भी याद रखें। ये इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को और लोगों तक शेयर करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट्स भी करें और आप बताएं हमें कि आप किस तरह की वीडियोस पसंद करते हैं या इस वीडियो के बारे में कुछ कमेंट्स भी कर सकते हैं आप। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।